एक चिड़िया रोज खाने की तलाश में इधर उधर उड़ती रहती थी। एक दिन उसने एक आदमी को पेड़ के नीचे उदास बैठे देखा। चिड़िया अपनी मधुर धुन में गाने लगी। आदमी मुस्कुराया और उसे मन को शांति मिली। उस दिन से वह आदमी और चिड़िया दोस्त बन गए। हर दिन आदमी उसे खाना देता और चिड़िया गाती। दोनों ने सीखा छोटी छोटी चीजों में खुशियाँ छिपी होती हैं। अगर आप चाहें तो मैं इसे और ज्यादा नाटकीय या मजेदार बना सकता हूँ।